वैसे आज संसद से रेणुका चौधरी के डॉग वाला वीडियो ही ट्रेंड नहीं कर रहा है, बल्कि मध्य प्रदेश से विधानसभा से आया एक दिलचस्प नजारा भी लोगों के बीच में चर्चा का विषय है, जिसमें द्वापर युग के पूतना का राजनीतिक संस्करण दिखाया गया है और इस पूतना अवतार के पीछे बच्चों की मौत वाला हंगामा भरपूर है। ये रिपोर्ट देखिए। आप कौन हो? मध्य प्रदेश में क्या कर रही हो? मैं मध्य प्रदेश की भाजपा सरकार हूँ। मैं बच्चों को मारना आई हूँ और मैं सीरम कप के माध्यम से बच्चों की हत्या कर रही हूँ। एमपी विधानसभा के बाहर से वायरल ये तस्वीर चर्चा का विषय है। नेताओं के प्रोटेस्ट में अचानक पूतना पहुंच गई। मैं पूतना हूँ, पूतना हूँ। मैं मध्य प्रदेश की सरकार हूँ। पूतना ने कहा कि वो भाजपा की सरकार है जो बच्चों को मारने आई है। आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये पूतना बना कौन? बीजेपी की सरकार पर कटाक्ष करने वाले इस गेटअप के पीछे कौन है? तो बता दें कि इस किरदार की डायरेक्टर हैं कांग्रेस की एमएलए सेना महेश पटेल, जो आज एमपी विधानसभा में चेहरे पर पूतना का मुखौटा लगाकर पहुंच गई और सबका ध्यान खींचा। कांग्रेस के विधायक को विधानसभा में पूतना का मुखौटा पहनकर क्यों आना पड़ा, तो इसकी कहानी भी तस्वीरों में ही छिपी है। पूतना बनी कांग्रेस विधायक के गले में कफ सिरप की माला है। असल में मध्य प्रदेश में विधानसभा सत्र के पहले दिन आज कांग्रेस के नेताओं ने जहरीले कफ सिरप के विरोध में प्रदर्शन करने का फैसला किया था। छिंदवाड़ा में जहरीले कफ सिरप से बच्चों की मौत और इंदौर के अस्पताल में चूहों के काटने से बच्चे की दर्दनाक मौत पर विधानसभा के अंदर और बाहर हंगामा किया। इसके लिए कांग्रेस के सभी विधायक पूरी तैयारी से पहुंचे थे। सभी बच्चों के पुतले लेकर विधानसभा परिसर में जमीन पर बैठकर प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन अलीराजपुर की जोबट विधानसभा से कांग्रेस की महिला एमएलए पूतना के गेटअप में आई थी। कांग्रेस का आरोप है एमपी की बीजेपी सरकार बच्चों को मौत के मुंह में ढकेल रही है। दोनों ही मामलों में अब तक कोई ठोस कार्रवाई नहीं की गई है। स्वास्थ्य मंत्री को इस्तीफा देना चाहिए। मध्य प्रदेश की सरकार पूरी तरह से मौन हो गई है और एक पूतना की तरह काम कर रही है। और पूतना की तरह इसलिए काम कर रही है कि छिंदवाड़ा में 25 बच्चे मरे, कप सीरम के माध्यम से जहर दिया गया है, लेकिन जो जिम्मेदार है उसको अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। ये सरकार निर्मम है, ये मासूम बच्चों के बारे में नहीं सोचना चाहती। प्रदेश के अंदर एक नंबर पर पूरा देश के अंदर कुपोषण का शिकार मध्य प्रदेश हो रहा है, उस पर सरकार बात नहीं करना चाहती। कांग्रेस विधायक के पूतना वाले इस विरोध और उनके आरोपों का बीजेपी ने भी अपनी तरह से जवाब दिया। केवल अपनी फोटो अपॉर्चुनिटी के लिए, केवल विवाद और हंगामा करके फोटो की सुर्खियां प्रेस की और पेपर की सुर्खियां बटोरने के लिए कांग्रेस ने इस विधानसभा के मंच का दुरुपयोग करने की बहुत बढ़िया। कुल मिलाकर एमपी में पूतना एपिसोड पर सियासी टकराव जबरदस्त है। सत्र आगे भी हंगामेदार होने के पूरे आसार हैं। पूतना का जिक्र क्योंकि उसने भगवान को जहर पिलाने की कोशिश की थी और यहां कहा जा रहा है कि उसी तरीके से लोगों को औषधि में जहर दिया जा रहा है।